हेलो गाइस, मैं हूं सनी और आप देख रहे हैं हार्डवेयर माना। आपने डिसाइड कर लिया है कि आपको 1 लाख रुपए के अंदर एक कस्टम पीसी बनाना है, लेकिन अभी भी आप कंफ्यूज है कि आपको कौन से पार्ट्स चुनने हैं या फिर कौन से स्पेसिफिक मॉडल्स चुनने हैं। अच्छी बात यह है कि इस वीडियो में मैं आपकी थोड़ी हेल्प कर सकता हूं और मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स दूंगा, कुछ सजेशंस दूंगा और स्पेसिफिक मॉडल्स के बारे में बताऊंगा जो मेरे ख्याल से आपके बजट में बिल्कुल अच्छे बैठेंगे। तो बिना किसी देर के लेट्स बिगिन। मुझे लग रहा है कि वीडियो लंबी होने वाली है, तो इसलिए मैं क्या करूँगा कि टाइम स्टैम्प्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, कमेंट में भी मिल जाएंगे, तो आप वहाँ पे क्लिक करके अपने पर्टिकुलर कंपोनेंट पे डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट कि इस बिल्ड गाइड में एक्चुअली होने क्या वाला है। तो बेसिकली मैंने जो बजट रेंज रखा है वो है 90,000 से लेके रुपए 1 लाख तक। इस बिल्ड गाइड में मैं मॉनिटर और पेरिफेरल्स इंक्लूड नहीं कर रहा, तो यानी सिर्फ CPU टावर का ही अप टू 1 लाख रुपीज़ का ये बजट है। और मैं ये भी कंसिडर कर रहा हूँ कि ये जो बिल्ड है ये एक ऑल अराउंड बिल्ड है। आप गेमिंग भी कर सकते हो, एडिटिंग भी कर सकते हो, स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो, अगर आपका कोई 3D मॉडलिंग वगैरह का काम है तो वो भी कर सकते हो इसी एक ही बिल्ड पे। देखो सिंपल सी बात यह है कि बिल्कुल पॉसिबिलिटी है कि जो मैंने कंपोनेंट सजेस्ट किया है कि कुछ लोग वो कंपोनेंट सोर्स कर सकते हैं 88,000 में, और मुझे जब मैंने खरीदे वो पार्ट्स वो मुझे 94,000 के पड़े। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फ्रॉम एरिया टू एरिया प्राइसेस चेंज होते हैं, आप किस टाइम पे ऑर्डर करते हैं उस पर भी प्राइस डिपेंड करता है, और कभी कभार किस्मत ख़राब होती है, आपको ज़्यादा प्राइस पे चीज़ें खरीदनी पड़ती है, तो वो भी एक फैक्टर है। तो ये जो बजट रेंज है बेसिकली मैंने रखा है वो अप्रॉक्सीमेटली मैं कहूँगा 90,000 to 1 लाख के बीच में इसका ऊपर नीचे हम कर सकते हैं। प्राइसेस इसके अंदर अंदर ही होंगे, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। Ryzen 3600 जैसे ही लॉन्च हुआ उसने बेसिकली हर पब्लिकेशन, हर रिव्यू साइट पे कब्ज़ा कर लिया कि बेस्ट बैंग फॉर बक CPU। इस प्रोसेसर की जो खासियत है ये है कि एक ठीक ठाक से बजट में, नॉट वेरी हाई नॉट वेरी लो, उस टाइप के बजट में आपको बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस देता है, एंड विच इज़ एडिकेट फॉर आई थिंक 90% ऑफ द ऑडियंस जो एटलीस्ट ये वीडियो देख रही है। बाकी इस प्रोसेसर से रिलेटेड एक बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है कि बिकॉज इसका एक अपर टियर प्रोसेसर भी है, दैट इज़ द Ryzen R5 3600X, और लोगों को बहुत कन्फ्यूजन रहती है कि इनमें से कौन सा प्रोसेसर चूज़ करें। तो लेट मी गेट इट स्ट्रेट, दोनों प्रोसेसर्स काफ़ी सिमिलर है इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस, ठीक है, लेकिन 3600X का एक ही बेनिफिट है, बाय डिफ़ॉल्ट उसका बेस क्लॉक ज़्यादा है, वो बाय डिफ़ॉल्ट ज़्यादा ऊपर क्लॉक कर सकता है अप टू 4.4 GHz इन सिंगल कोर वर्कलोड्स। अब वो जो 200 मेगाहर्ट्ज़ का डिफरेंट है, वो 200 मेगाहर्ट्ज़ का डिफरेंस है, वो कितना आपके लिए मैटर करता है, ये बात उस पर आ जाती है। बाकी मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन हमेशा रहेगी कि आप 3600 को चूज़ करें, एक अच्छा सा कूलर लगाए और उसको ओवरक्लॉक करें। अब इनके प्राइस डिफरेंस की बात करें तो दोनों के बीच में प्राइस डिफरेंस नॉर्मली डिपेंडिंग ऑन द सेलर ये 4,000 रुपये का भी मिल सकता है या फिर आपको सिर्फ 1,000 रुपये का भी मिल सकता है। अगर आपको सिर्फ 1,000 रुपये का प्राइस डिफरेंस मिल रहा है 3600 और 3600X के बीच में, देन इट्स ऑब्वियस आप 3600X के साथ जाओ। लेकिन अगर वो प्राइस डिफरेंस 1,000 या 1,500 रुपये से ज़्यादा है, देन 3600 इज़ द राइट चॉइस। अब तीसरा क्वेश्चन आता है लोगों का कई बार कि Ryzen 3600 स्ट्रीमिंग के लिए ठीक रहेगा कि नहीं। भाई पहले तो मुझे ये बात समझ नहीं आती कि आजकल हर कोई स्ट्रीमर बन चुका है, ठीक है, जिसको देख रहे हो तो उन लोगों के लिए जिनको स्ट्रीमिंग करनी है और वो एक इस रेंज में प्रोसेसर ढूंढ रहे हैं, 3600 इज़ अ कैपेबल प्रोसेसर, आप आराम से उस पर स्ट्रीमिंग कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द प्रीसेट यू चूज़। अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मैं आपको एक वीडियो की लिंक शेयर करूँगा, ये है चैनल ऑप्टिमम टेक का। इन्होंने एक बहुत ही अच्छा कवर किया है कि क्या अलग अलग प्रीसेट सेटिंग्स पे कितना परफॉर्मेंस इफेक्ट होता है। ऑब्वियसली उन्होंने 3600 यूज़ नहीं किया, लेकिन उसके जो रिजल्ट्स है वो इस पर अप्लाई ज़रूर होंगे, तो मैं ज़रूर आपको रिकमेंड करूँगा कि आप उसको चेक करें। अब एक लास्ट इसमें पॉइंट कवर करने वाला है कि भाई इंटेल के प्रोसेसर भी है, इंटेल कंपनी बंद नहीं हुई है, ठीक है, तो उसके भी प्रोसेसर ज़िंदा है मार्केट में, तो क्या उनको कंसिडर करना चाहिए। Ryzen 3600 के जो बजट रेंज में है वो आता है i5 10400 प्रोसेसर आएगा, जो करीब 15,000 रुपये में आपको मिल सकता है मार्केट में। इट्स अ डिसेंट प्रोसेसर, ये भी अच्छा परफॉर्म कर जाता है गेम से, इसको भी यूज़ करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन इसकी लिमिटेशंस आती है प्लेटफॉर्म लेवल पे। देखो इसका अगर आपको फुल एडवांटेज लेना है तो आपको इस प्रोसेसर के साथ 3200 मेगाहर्ट्ज़ या 3000 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर वाली रैम लगानी पड़ेगी।
Z490 के अलावा बाकी जो इसके चिपसेट अवेलेबल है इंटेल में फ़िलहाल करंटली 2666 के ऊपर रैम सपोर्ट नहीं करते। तो जो आपको परफॉर्मेंस एडवांटेज मिलना था तो उसके लिए आपको बहुत ही महंगा मदरबोर्ड खरीदना पड़ेगा। मेरी सजेशन है दैट इज़ नॉट अ वर्थवाइल इन्वेस्टमेंट। इस AMD वर्सेस इंटेल का एक ही कंक्लूजन है कि बजट रेंज में इंटेल लेकर अभी फ़िलहाल ज़्यादा बेनिफिट नहीं है। हाई रेंज की अलग बात है, हाई एंड की अलग बात है, लेकिन बजट रेंज में AMD is still a better choice because of its open platform. अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है इस प्राइस रेंज के बायर्स को कि मदरबोर्ड कौन सा खरीदे। देखो 3600 के लिए आपके पास दो टाइप के मदरबोर्ड चिपसेट्स अवेलेबल हैं। या तो आप B450 के साथ जाए या तो B550 के साथ जाए, और एक मैं बोलूँगा ऐसा ऑप्शन जो आप इग्नोर डायरेक्टली ही कर दे वो है X570। उसको तो इग्नोर कर सकते हो आप। B550 के अगेंस्ट सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट अभी फ़िलहाल ये है कि उनके प्राइसेस अभी बहुत ज़्यादा है जब आप कंपेयर करते हैं B450 के मुकाबले। ठीक है, आपको B450 में जहाँ 13,000 रुपये में एक हाई एंड बोर्ड मिल रहा था, एक बहुत ही फीचर पैक्ड बोर्ड मिल रहा था, यहाँ पे आपको 13,000 में एंट्री लेवल का बोर्ड मिल रहा है B550 में। तो ये जो प्राइस डिफरेंस है बहुत ज़्यादा है, और इसका सबसे बड़ा रीज़न है PCI जनरेशन 4 लेन्स। इसी वजह से वो नए जो नेक्स्ट जनरेशन कार्ड्स हैं उनको सपोर्ट करेंगे फुल स्पीड्स पे। PCI जनरेशन 4 SSDs को भी सपोर्ट करते हैं फुल स्पीड पे। ये दोनों फैक्टर्स आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है ये डिटरमाइन करेगा कि आपको B550 लेना है, B450 लेना है। B550 एक अजीब से पॉइंट पे है। एज वी नो राइट नाउ कि जो AM4 प्लेटफॉर्म है ये लास्ट होने वाला है Ryzen 4000 के साथ। Ryzen 5000 जब CPUs आएंगे तो वो नए चिपसेट के साथ आएंगे, नए सॉकेट के साथ आएंगे। ठीक है, और इसी वजह से आपको पूरा अपना प्लेटफॉर्म चेंज करना पड़ेगा। कई ऐसे लोग हैं जो RTX 3090 नहीं खरीदने वाले या RTX 3080 नहीं खरीदने वाले, जो मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा अफेक्ट करेगी PCI लेन के अकॉर्डिंगली। और कई ऐसे लोग हैं जिनके लिए नॉर्मल SATA SSDs भी काफ़ी है, या नॉर्मल 2000 MBPS 3000 MBPS वाली SSDs भी काफ़ी है उनके लिए। तो उनके लिए B450 बोर्ड्स भी मोर देन इनफ है। तो हम स्पेसिफिक मॉडल्स की बात करें तो क्या मॉडल्स मैं रेकमेंड करूंगा, हम शुरू करते हैं माइक्रोटेक्स बोर्ड्स के साथ और लो एंड बोर्ड्स के साथ, लो एंड B450 बोर्ड्स के साथ। अगर आप 8000 के नीचे कोई बोर्ड ढूंढ रहे हैं ना, ज़्यादा सोचो मत, आप सिंपल एक बोर्ड खरीद लो, वो है ASRock का B450M Pro 4। ये बहुत ही केपेबल मदरबोर्ड है। ये एक्चुअली एक 8 कोर प्रोसेसर को ओवरक्लॉक करके हैंडल कर सकता है। इसका बायोस भी ठीक ठाक है, सबसे फीचर पैक नहीं है, लेकिन इसमें काफ़ी फीचर्स हैं, मतलब आपको जितनी ज़रूरत है उतने हैं, सारे मिल जाएंगे आपको। ओवरऑल इसका मैं एक ही पॉइंट मैं बोलूँगा, इसका ऑडियो इतना अच्छा नहीं है। फिर अगर आपका बजट आप थोड़ा सा ऊपर करें तो आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है हमारे पास B450 स्टील लेजेंड। ये भी एक बहुत ही फीचर पैक्ड ऑप्शन है, मैं बोलूँगा टॉमाहॉक से ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। फिर टॉप एंड में अगर आपको एक हाई एंड B450 बोर्ड लेना है, ठीक है, तो MSI का कार्बन प्रो AC, दिस इज़ मोर देन इनफ फॉर ऑलमोस्ट 90% ऑफ द पीपल इन दिस प्राइस रेंज। मतलब इससे ज़्यादा फीचर्स आई डोंट थिंक आपको ज़्यादा ज़रूरत भी है। और दूसरी तरफ B550 की बात करें तो अगर आपका मन बन गया है कि हाँ आपको B550 बोर्ड लेना है, देन MSI का एक बहुत अच्छा बोर्ड है प्रो VDH, ठीक है, प्रो VDH B550M। फिर इसके बाद आता है हमारे पास B550A Pro। ये दोनों बोर्ड्स काफ़ी वैल्यू फॉर मनी बोर्ड्स है। फिर इसके बाद आता है Asus का टफ B550M Plus। ये भी एक अच्छा बोर्ड है, लेकिन वो 16,000 के आसपास का है। अच्छा, मैं एक चीज़ बताना भूल गया उन लोगों के लिए जो इंटेल का प्रोसेसर कंसीडर कर रहे थे 10400, तो उनके लिए क्या मदरबोर्ड बेटर रहेगा। पहली बात तो ये कि आपके पास बहुत ऑप्शन नहीं है। अगर आपको एक्चुअली यूज़ करना है तो Z490 बोर्ड्स यूज़ करने पड़ेंगे, और Z490 सबसे सस्ता ठीक ठाक सा बोर्ड भी आपको 18-19 हज़ार रुपये का पड़ेगा। अगर आपको जाना है तो B460 का सबसे सस्ता बोर्ड खरीद लो और उसको आप यूज़ करके देखो कैसा लगता है। तो हम रैम की बात करते हैं, और रैम की रिकमेंडेशंस काफ़ी सिंपल है। जितनी आप सबसे तेज़ रैम अपने सिस्टम में इंक्लूड कर सकते हैं, अपने बजट में इंक्लूड कर सकते हैं, वेल दैट्स द वन। सो फॉर राइजन सिस्टम आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस चाहिए, ठीक है, द सिंपलेस्ट आंसर इज़ 3600 मेगाहर्ट्ज़ की कोई भी अच्छी खासी किट फ्रॉम कंपनी लाइक G-Skill, Corsair या ADATA, XPG, किसी की भी। अनफॉर्चुनेटली 3600 वाली किट्स थोड़ी सी महंगी होती है नॉर्मल से। तो इसका अगला सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या है, वेल वो है 3200 मेगाहर्ट्ज़ की कोई अच्छी खासी किट जिसको आप आसानी से ओवरक्लॉक कर सकते हैं एटलीस्ट 3500-3600 मेगाहर्ट्ज़ पे, और ये काफ़ी ज़्यादा आसानी से मिल जाती है ऐसी किट्स। लास्ट में सबसे मिनिमम रेट वो है 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम। ये मैं रिकमेंड नहीं करना चाहता, लेकिन आप बाय चांस आपके एरिया में कोई भूचाल वगैरह कुछ आ गया, लेकिन आपके पास यही रैम अवेलेबल, तो मिनिमम 3000, उससे 1 मेगाहर्ट्ज़ कम नहीं।
एज़ फॉर द अमाउंट, मतलब कितनी ज़्यादा रैम चाहिए आपको, आपको मिनिमम 16 GB रैम चाहिए डुअल चैनल, यानी आपको 8 GB की 2 स्टिक्स चाहिए। एज़ फॉर द स्पेसिफिक मॉडल्स, देखो मैंने जो आज तक बिल्ड्स किए हैं उनमें मैंने नॉर्मली कोर्सर यूज़ की है या जी स्किल यूज़ की है और XPG के मॉडल्स यूज़ किए और उनमें मुझे आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई। इसके अलावा भी कई सारे नए ब्रांड्स आ चुके हैं इंडिया में, T-Force वगैरह के आ चुकी है रैम्स, यहाँ तक कि आपके पास थर्मलटेक की रैम्स है, एंटेक की रैम्स है, वो सब भी आप खरीद सकते हो। लेकिन स्पेसिफिक मॉडल्स की बात करें तो रिपजॉस 5 जो है एक बहुत ही अच्छी वैल्यू फॉर मनी रैम है। अगर आप थोड़ा RGB पसंद करते हैं और आप थोड़ा सा परफॉर्मेंस पे सेक्रीफाइस कर सकते हैं, देन फॉर बजट आपके पास XPG की रैम्स है जो अच्छे खासे मॉडल्स हैं। मैं उनका नाम बता दूँ, दैट इज़ द D60G, XPG D60G, XPG की D41, XPG की D30 और D40। वैसे मैं रिकमेंड करूँगा आप D40 पे ना जाए, बिकॉज वो थोड़ी ज़्यादा ही ब्राइट है रैम, इन टर्म्स ऑफ RGB इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है उसका RGB। बाकी जी स्किल में ट्राइडेंट Z इट्स वन ऑफ द बेस्ट, सबसे सेफेस्ट चॉइस है। हर मदरबोर्ड की लिस्ट में आपको इसका नाम दिखेगा। सपोर्ट सबसे अच्छा है, आपको जो मर्जी बिल्ड हो, जो मर्जी कन्फिग्रेशन लो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और ये ज़्यादातर ओवरक्लॉक भी अच्छी हो जाती है। फिर अगर मैं बात करूँ कोर्सर की, LPX ये एक सेफ चॉइस है, ठीक है। ये मेमोरी क्लियरेंस वगैरह, मतलब कूलर क्लियरेंस वगैरह के लिए अच्छी रैम है, लेकिन मैं ये बोलूँगा इट्स नॉट द बेस्ट परफॉर्मिंग रैम, बिकॉज इसमें जो चिप्स यूज़ हुई है वो नॉर्मली थोड़ी लो ग्रेड की होती है कंपेयर टू जी स्किल और XPG। तो मेरी सजेशन अगर टीयर लिस्ट के हिसाब से जाए तो जी स्किल, XPG, देन कोर्सर। लेकिन इन दिनों में से आप कोई भी ले लो, आपको किसी में भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक और ऑप्शन भी है जो मैं कुछ लोगों के लिए रिकमेंड करूँगा, वो है क्रूशियल की बैलिस्टिक्स 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम। अब रुको, मेरी बात तो सुनो, रुको जरा, सबर करो। मैंने कहा था 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम नहीं यूज़ करनी, कोशिश करना अवॉइड करो, लेकिन ये थोड़ी सी स्पेशल है, इसमें थोड़ा सा कुछ खास है। बेसिकली उन लोगों के लिए जिनको ओवरक्लॉक करना है, थोड़ा एक्सपेरिमेंटल, खतरों के खिलाड़ी इसमें जो चिप्स यूज़ की गई है ये माइक्रोन E वाली है, ये काफ़ी अच्छी ओवरक्लॉक होती है, ठीक है। अगर आप इस पर थोड़ा सा टाइम देते हैं, थोड़ा ओवरक्लॉक करना चाहते हैं, एडवांटेज लेना चाहते हैं ओवरक्लॉकिंग फीचर्स का अपने मदरबोर्ड पे, देन इट्स अ ग्रेट ऑप्शन। इसकी लिंक आप डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। अब हम उस कंपोनेंट की बात करते हैं जिसके ऊपर सबकी आगे सांस से रुक जाती है, और ये है ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट या GPU। तो हमारे पास यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है, हमारे पास बेसिकली 3 ऑप्शंस है, और ये 3 ऑप्शंस भी डिपेंड करेगा आपका बजट 1 लाख में कितना तक खींच सकते हो आप। अगर आपका बजट स्ट्रिक्टली 90,000 है, उससे ज़्यादा ऊपर नहीं जा सकता, तो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है 2060 सुपर। अगर आप बजट अपना खींच सकते हैं थोड़ा सा, तो उसके बाद आपके पास ऑप्शन आता है 2070 सुपर, जो 1 लाख रुपए तक का आपका बिल्ड बनेगा मिनिमम। इन दोनों के साथ एक एडिशनल ऑप्शन है, वो है 5700 XT, जो थोड़ा सा मतलब ऊपर नीचे है डिपेंडिंग ऑन अवेलेबिलिटी। तो 2060 सुपर एक बहुत ही अच्छा कार्ड है, ठीक है। 2070 से 5% स्लो काम करता है। मेरी रिकमेंडेशन वैसे ये होगी 27 चूज़ कर ले, बिकॉज 5% एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस बेनिफिशियल ही है। इन दोनों का प्राइस फिलहाल सेम ही है, तो 2060 सुपर या फिर 2070 RTX 2070 एक अच्छी चॉइस है फॉर अंडर 90,000 बिल्ड। अगर आप थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हैं अपना बजट, तो वहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आता है RTX 2070 सुपर का। प्रॉब्लम ये है कि जस्ट बिकॉज ऑफ द कंडीशंस राइट नाउ, RTX 2070 सुपर को एक सही प्राइस में ढूंढना बहुत मुश्किल काम है। 50,000 के नीचे बहुत कम मॉडल्स अवेलेबल है, और अगर अवेलेबल भी है तो उनका स्टॉक का इशू बहुत ज़्यादा है, अनअवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा है इनकी। जो कार्ड्स मिल रहे हैं वो सीधा 57,000 के मिल रहे हैं, 55,000 के मिल रहे हैं, जहाँ पे आपका बजट सीधा ही 1 लाख रुपये से ज़्यादा हो जाता है अगर हम बाकी कंपोनेंट्स को कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पे ये रिकमेंडेशन होगी मेरी कि अगर आप 2070 ढूंढ रहे हैं तो लोअर एंड वेरिएंट्स में देखें, इनो 3D जैसे कार्ड्स, कलरफुल ब्रांड्स के, या फिर गैलेक्स के मॉडल्स देखें जो आपको कम दाम में 43-42,000 में अवेलेबल हो जाते हैं। जोटेक का मिनी भी अवेलेबल है जैसे। इन दोनों के अलावा एक बहुत अच्छा ऑप्शन, बहुत ही वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन बनता है गेमिंग के लिए, वो है 5700 XT फ्रॉम AMD, जो एक नावी बेस्ड कार्ड है। बहुत अच्छी रॉ परफॉर्मेंस है इस कार्ड की, और बेसिकली ये एक 2070 सुपर है जो 5% स्लोअर है या 6% स्लोअर है डिपेंडिंग ऑन द गेम, और इसका प्राइस जो है वो 2060 से मिलता है, दैट इज अराउंड 37,000 38,000। लेकिन इसको रेकमेंड करने से मेरी एक ही प्रॉब्लम है जो मैं बताना चाहूँगा। अगर आप गेमिंग के अलावा कुछ करने वाले हो, जैसे आप वीडियो एडिटिंग वगैरह करने वाले हो, 3D रेंडरिंग वगैरह करने वाले हो, तो इसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं होती। बात यहाँ पे आ जाती है OpenCL वर्सेस CUDA एक्सेलरेशन की, यानी ग्राफिक्स प्रोसेसिंग एक्सेलरेशन की, जहाँ पे आप ग्राफिक्स कार्ड को एज ए एक्सेलरेटर यूज़ करते हैं अपने प्रोसेसिंग को तेज़ करने के लिए। OpenCL AMD का जो है मतलब काफ़ी ज़्यादा सपोर्टेड है, लेकिन उसकी जो परफॉर्मेंस है एक्चुअल मतलब
परफॉर्मेंस निकल के आती है वो इतनी अच्छी नहीं है जितनी क्यूडा की है। क्यूडा ऑप्टिमाइज एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको देते हैं कंपेयर टू ओपनसीएल। तो अगर आप ऐसे एप्लीकेशंस यूज़ करने वाले हैं जहाँ पे आपको क्यूडा की रिक्वायरमेंट है तो एनवीडिया इज़ अ सिंपल चॉइस, ठीक है। लेकिन एक्चुअल रॉ हॉर्स पावर ज़्यादा है 5700 XT में। तो मैं बोलूँगा अगर आपका मिक्स्ड यूज़ ज़्यादा है, यानी आप वीडियो एडिटिंग भी करने वाले हो अब, या शायद 3D मॉडलर है जो गेमिंग वगैरह करते हो, यानी आपका वर्क फोकस ज़्यादा है, तो मैं बोलूँगा एनवीडिया के साथ स्टिक करो। लेकिन अगर आप सिर्फ गेमिंग करने वाले हो, मैं बोलूँगा 5700 XT इज़ अ बेटर चॉइस। बट लेकिन 2070 सुपर की तरह इसकी भी एक ही प्रॉब्लम है कि इसकी अवेलेबिलिटी का चक्कर है। अब बात करते हैं स्टोरेज के बारे में कि स्टोरेज में आपको क्या कंसिडर करना चाहिए। तो सबसे सिंपल क्वेश्चन का आंसर पहले दे देते हैं कि NVMe वर्सेस SATA SSDs में क्या मतलब कौन सा ज़्यादा बेटर है। NVMe टेक्निकली ज़्यादा सुपीरियर है और वो ज़्यादा बेटर होती है, लेकिन उसके भी कुछ कैवियाट्स होते हैं जो मैं आपको ज़रूर बताता हूँ। अगर आप 7000 खर्च कर रहे हैं या 7500 रुपये खर्च कर रहे हैं SSD के ऊपर, और आपके पास दो चॉइस है, एक 512 GB की NVMe SSD, 1 TB की नॉर्मल SATA बेस्ड SSD, मेरी रिकमेंडेशन ये होगी कि आप एक SATA बेस्ड SSD खरीदें। वेल उसकी सिंपल सी एक्सप्लेनेशन ये है कि बिकॉज लास्ट में जब आप यूज़ करेंगे डे टू डे, अनटिल अनलेस आपका जो डेली रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायर करता है कि आपको 500 MB से ज़्यादा बड़ी फाइल्स डेली बेसिस पे सेंड करनी होती है, बहुत मतलब ज़्यादा फ्रीक्वेंटली आपको कॉपी पेस्ट या यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र करनी, रीड करनी पड़ती है, तब तक आपको दोनों के बीच में डिफरेंस नहीं दिखेगा। लेकिन अगर आप एक वीडियो एडिटर हैं या आप कोई 3D मॉडलिंग वगैरह करते हैं या जिसमें आप बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आपको लोड करने पड़ते हैं जो 800 MB 2 GB 300 MB इतने तक हो सकते हैं, तो उस केस में NVMe SSD का बेनिफिट आपको दिखेगा। SATA की बात करूं तो SATA में मेरी सिर्फ दो ही हमेशा ज़्यादा चॉइस रहती है, तो वो है क्रूशियल की MX500 और दूसरी है हमारी सैमसंग की 860 EVO। 860 का Q वर्जन नहीं, 860 EVO वर्जन। ये दोनों SSDs मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन होती है हर किसी बिल्ड में, ठीक है। अगर आपको ये दोनों मिलती है, आपको SATA बेस्ड SSD ही खरीदनी है, देन दीज आर द ओनली ऑप्शंस दैट आई वुड रिकमेंड। ये बहुत अच्छी ड्राइव्स है और इन दोनों की परफॉर्मेंस, सस्टेन परफॉर्मेंस किसी NVMe बेसिक एंट्री लेवल NVMe SSD से भी ज़्यादा अच्छी है। अब मैं बात करूँ NVMe रिकमेंडेशंस के लिए, तो यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है बिकॉज इसमें कई सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। आपके पास NVMe SSDs है जिनमें DRAM कैशे अवेलेबल होता है, लेकिन उनकी जो रीड राइट स्पीड्स होती है वो कम होती है। एग्जांपल के लिए किंगस्टन की A2000 मॉडल जो एक बहुत अच्छी ड्राइव है, लेकिन उसकी जो मैक्सिमम कॉपी स्पीड्स है, राइट स्पीड्स है 2200 MBPS तक ही है। इसकी दूसरी तरफ हमारे पास कुछ ऐसी SSDs है जिनमें कोई DRAM कैशे वगैरह नहीं है और उनकी स्पीड जो 2500-3000 MBPS तक जाती है, उनमें कोई प्रॉपर कैशे नहीं होती। तो इसी वजह से लॉन्ग टर्म कॉपी में वो स्पीड्स काफ़ी जल्दी लूज़ कर जाती है, यहाँ एक लिमिट के बाद वो स्पीड्स लूज़ कर जाती है। तो मेरी रिकमेंडेशन ये है कि आप थोड़ी चाहे स्पीड पे कॉम्प्रोमाइज़ कर ले, यानी आप 2000 MBPS लेके खुश रहे कंपेयर टू 3500 या 4.5 करोड़ अरब MBPS के बजाय, और ऐसी SSD ले जिसमें DRAM कैशे अवेलेबल हो। बेसिकली वो एक ऐसी चीज़ है जो आपको रियल टाइम में दिखेगी परफॉर्मेंस। तो इसमें मेरी सजेशंस क्या है, मुझे देखो एक ड्राइव बहुत अच्छी लगती है, वो है किंगस्टन की A2000। फिर एक अच्छी ड्राइव है हमारी वेस्टर्न डिजिटल की ब्लू SN550, ये भी बहुत अच्छी ड्राइव है। XPG की SX6000 लाइट, ये थोड़ा स्लो मॉडल है बाकी कंपैरेटिव, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी है। मैं अपने खुद के पर्सनल सिस्टम में यूज़ कर रहा हूँ, मुझे आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो इन तीनों में से जो भी आपको अवेलेबल हो जाए आप उसको परचेज कर सकते हैं, ये तीनों ही अच्छी ड्राइव है। और इनकी जो प्राइस रेंज है वो करीब करीब आपको पड़ जाती है 6000 से 6500 रुपये, जो बहुत ही अच्छा प्राइस है फॉर ए 512 GB SSD एटलीस्ट फॉर द करंट टाइम। ये है रिकमेंडेशन। मिनिमम आपको मैं बोलूँगा कि आप 500 GB SSD के साथ जाओ, चाहे आप SATA वाली SSD खरीदो या फिर आप NVMe SSD जाओ, आपको मिनिमम 500 GB खरीदनी चाहिए, ठीक है, फॉर द सिस्टम ड्राइव। खुजली हो रही है यार, बच्चे ने बड़े जोर से काटा है। एंड हार्ड ड्राइव रहेगी आपकी, तो उस केस में सिंपल मैं बोलूँगा मिनिमम 2 TB की हार्ड ड्राइव लो, बिकॉज जहाँ तक मुझे पता है अगला जो कॉल ऑफ ड्यूटी का अपडेट आने वाला है वो करीब 1.5 TB का होगा। तो पहले ही अपने आप को बचा के रखो और 2 TB की हार्ड ड्राइव पे इन्वेस्ट कर लो। 7200 ले लो, 5400 ले लो, ज़्यादा मैटर नहीं कर देगा आर्काइवल स्टोरेज के लिए। लेकिन अगर आप एडिटिंग करने वाले हो उस हार्ड ड्राइव को यूज़ करके, तो मैं बोलूँगा 7200 RPM वाली ड्राइव्स अच्छी है। तो शीबा का P300 मॉडल आता है, वो बहुत अच्छा है इन टर्म्स ऑफ एक्चुअल स्पीड। उसके बाद मैं हमेशा से WD यूज़ करता हूँ, वेस्टर्न डिजिटल की ड्राइव्स यूज़ करता हूँ, तो मेरा रिकमेंडेशन वो रहेगा। बाकी सीगेट की ड्राइव्स में भी कोई प्रॉब्लम है। एक चीज़ जो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा वो है SSHD, यानी जो हाइब्रिड ड्राइव्स आती है सीगेट की, आई थिंक इट्स फायरक्यूडा, मैं वो सजेस्ट नहीं करूँगा। आप एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव खरीदो और उसमें थोड़े से पैसे बचाए, जो पैसे बचेंगे उसको आप SSD में इन्वेस्ट कर देना। थैंक यू।
देखो पावर सप्लाईज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में हमारी बताया था, और मैं रेकमेंड करूँगा कि आप उसको ज़रूर चेक करें। मैंने उसमें ज़्यादा डीप में एक्सप्लेन किया हुआ है। जो हमने अभी बिल्ड डिसाइड किया है उस टाइप के बिल्ड के लिए, उस टाइप की कॉन्फ़िगरेशन के लिए 550 इज़ ग्रेट ऑप्शन टू स्टार्ट। एक 650 थोड़ी ज़्यादा अच्छी ऑप्शन है, लेकिन 550 इज़ मोर देन इनफ। अगर आप बजट बचाना ही चाहते हो, थोड़े पैसे बचाना ही चाहते हो, आप 550 वॉट की एक अच्छी क्वालिटी गोल्ड रेटेड पावर सप्लाई खरीदो और अपने पैसे बचा के मतलब इन्जॉय करो। मैं बेसिकली 3 कंपनीज़ के पावर सप्लाई रेकमेंड करूँगा फॉर सेफ्टी। वो है एनटेक, कूलर मास्टर और कोर्सेर। ये तीनों बहुत ही रिलायबल कंपनीज़ है, इनके सर्विस सेंटर्स आसानी से अवेलेबल है, और बाकी ये कि इनके मॉडल्स काफ़ी आसानी से रिव्यूज़ इनके मिल जाते हैं। MWE 550, एनटेक की NE, हमारे पास NE 550M, और इसके अलावा एनटेक की EAG 550, 650 मॉडल्स, और फिर MWE का ही गोल्ड वाला वर्जन। और अगर कोर्सर की बात करें तो CX सीरीज़ जो है इनकी, वो आप ज़रूर मतलब कंसिडर कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी रेटेड पावर सप्लाई है। मैं बोलूँगा अवॉइड करना CV सीरीज़ को, जो अभी नई आई है कोर्सर की। वो सिमिलर साउंड करती है CX के, लेकिन एक्चुअली वो काफ़ी अलग है। बेसिकली वो VS सीरीज़, पुरानी बदनाम हुई VS सीरीज़ का रीब्रांडेड वर्जन है। बाकी अगर कुछ मॉडल्स की बात करें जो आप अवॉइड कर सकते हैं, वो है सर्कल, फ्रंटेक, इंटेक्स, आईबॉल। इन सब के देसी कंपनीज़ के भी आप थोड़े से अवॉइड कर सकते हैं, बिकॉज इनका भी कोई अता पता नहीं है कि क्या ये अच्छे हैं बुरे हैं। तो सेफ ही खेले तो ज़्यादा बेटर होगा। इन तीनों ब्रांड्स के साथ स्टिक करें। मैं बोलूँगा फॉर अ 1 लाख रुपीज़ बिल्ड अप टू 6K इज़ अ नाइस बजट टू एलोकेट फॉर अ केस। फीचर्स भी काफ़ी मिल जाएंगे, परफॉर्मेंस भी एडिकेट मिल जाएगी, और आप किसी भी टाइप का कंपोनेंट इंस्टॉल करेंगे तो आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो लेकिन मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन है इस बजट में MSI का Forge 100M, कूलर मास्टर का MB511, NR600 फॉर अ मोर प्रोफेशनल सीरियस लुक, J24 RGB, जो अगर आप एक कॉम्पैक्ट केस चाहते हैं। अगर आप थोड़े से और पैसे बचाना चाहते हैं आप, तो एक और ऑप्शन है कूलर मास्टर का ही K501L। ये भी एक मॉडल है जिसमें आप आराम से कोई भी किस्म का कंपोनेंट इंस्टॉल कर सकते हैं। लिक्विड कूलर भी आप एक बेसिक 240 मिलीमीटर वाला इंस्टॉल कर सकते हैं, वो भी एक ऑप्शन है आपके पास। अगर डीप कूल की बात करूँ तो डीप कूल का मैट्रिक्स 55 मैश अवेलेबल है, और एक नया केस आ रहा है डीप कूल का CL500, वो भी 6500 के आसपास अवेलेबल। तो ये जो केसेस है ये भी एयर फ्लो, इन टर्म्स ऑफ एयर फ्लो फीचर्स में अच्छे हैं। इसका रैप अप तो यही निकलता है, इसका कंक्लूजन तो यही निकलता है इस पॉइंट का कि भाई देखो केसेस बहुत सारे ऑप्शंस है। कुछ केसेस थोड़े ज़्यादा बेटर होते हैं बाकी मार्केट के अवेलेबल प्रोडक्ट्स से, और उनको चूज़ करना एक ज़्यादा सेफ ऑप्शन है। तो मेरी रिकमेंडेशन है थोड़ी सी सर्च करो, मेरी वीडियोस चेक करो, मैंने रिव्यू किए हैं। जो मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन है उनके डिस्क्रिप्शन में और कमेंट्स से मैं लिंक आपको ज़रूर दूंगा, तो वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं कूलिंग की, जो एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में लोग बात करते हैं, कभी कभार नहीं करते। इंटरनेशनल रिव्यूज़ जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे हम देखते हैं कि जो कूलर आता है, स्टॉक कूलर, वो सफिशिएंट है। कुछ लोग तो ओवरक्लॉक भी कर चुके होते हैं। हमारे जो एम्बिएंट टेम्परेचर्स है, आपको अगर खासकर नॉर्दर्न एरियाज़ में, वेस्टर्न एरियाज़ में हो, साउथ में हो, तो वहाँ पे एम्बिएंट टेम्परेचर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। वहाँ पे आपके अगर AC नहीं लगा कमरे में तो एम्बिएंट टेम्परेचर्स 30, 35, 36, 37 कुछ भी जा सकता है, कोई पता नहीं है। वहाँ पे जब आप स्टॉक कूलर के साथ यूज़ करते हो प्रोसेसर, तो लोगों की कंप्लेंट हज़ारों आती है कि मेरा प्रोसेसर 95 डिग्री पे है, मेरा प्रोसेसर है ना आग छोड़ रहा है, मेरा प्रोसेसर किसी ड्रैगन में कन्वर्ट हो रहा है धीरे धीरे। तो ऐसी कंप्लेंट्स आती है, तो उनको अवॉइड करने के लिए मैं रेकमेंड करता हूँ कि आप एक बेसिक 120 मिलीमीटर फ़ैन वाला बेसिक सा एयर कूलर ज़रूर अपने बजट में इंक्लूड करें। वैसे नॉर्मली 1 लाख रुपए में आप आराम से किसी टाइप के कूलर को, बाकी 1 लाख रुपए के बिल में आप आराम से किसी कूलर को इंक्लूड ज़रूर कर सकते हैं। स्पेसिफिक मॉडल्स की बात करूँ तो हमारे पास जो ऑप्शंस हैं उसमें बजट में बिल्कुल यानी लो एंड में हमारे पास कुछ है, जैसे एनटेक का C400, फिर उसके बाद हमारे पास है डीप कूल का गैमेक्स 400 V2। ये जो कूलर है ये 2000 रुपये के अंदर अवेलेबल है, और इनकी परफॉर्मेंस एडिकेट है थोड़ा सा ठंडा करने के लिए। मतलब आप अगर 95 डिग्रीज आ रहे थे आपके पहले Ryzen 3600 पे, तो इनको लगाने बाद इस टाइप के कूलर को लगाने के बाद वो टेम्परेचर्स ड्रॉप हो जाएंगे 86, 87 उस रेंज तक। बहुत ज़्यादा कम तो नहीं, लेकिन आपको मतलब ठीक है, कंट्रोल में आ जाएंगे, आप बिना किसी प्रॉब्लम के यूज़ कर सकते हैं। मतलब आपकी क्लॉक स्पीड्स लंबे टाइम तक मेंटेन रहेगी। अगर आप थोड़ा सा 1000 रुपये एक्स्ट्रा खर्च करते हैं तो आपको ऐसे कूलर मिल जाएंगे जो ओवरक्लॉकिंग में थोड़े हेल्पफुल होंगे। तो उसमें से एक ऑप्शन है डीप कूल का गैमेक्स GT V2। अगर मैं दूसरे कंपनीज़ की बात करूँ तो हमारे पास कूलर मास्टर का हाइपर 212 अवेलेबल है। हाइपर 212 ब्लैक एडिशन जो नया वाला है, प्लीज़
प्लीज़ डू नॉट गो फॉर द 212 टर्बो एडिशन जो दिखने में ख़राब लगता है, जिसमें सिर्फ एक लाल कलर का पंखा होता है, वो मत बाय करना। 212 लो ज़्यादा सुंदर है दिखने में, परफॉर्मेंस भी 1-2 डिग्री कम है और ज़्यादा साइलेंट है जस्ट बिकॉज ऑफ दैट ब्लैक एडिशन साइलेंस योर फैन। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये मेरी सजेशंस हैं और मैंने 1 लाख बोला है, ज़रूरी नहीं कि आपको 1 लाख ही खर्च करने हैं। ये कोई मैं बंदूक रख के आपके ऊपर नहीं खड़ा। तो आप आराम से 1,000 रुपये एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हैं, 2,000 रुपये एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि वो ज़्यादा अच्छा बेनिफिट आपको मिल रहा है। हर चीज़ की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है और वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हैं। बाकी मैं कुछ 1-2 रिव्यूज़ की भी डिस्क्रिप्शंस की या वीडियोस की भी आपको लिंक दूंगा जो हमने डिस्कशंस की उनसे रेलेवेंट, तो वो भी आप ज़रूर चेक करें। अगर आपका इस वीडियो के बारे में कोई सजेशन हो, फीडबैक हो, या आपको अपनी तरफ से कॉन्फ़िगरेशन सजेस्ट करना चाहे, आपको लगता है कि मैंने कोई बहुत गलत बताया, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में डांटें ज़रूर और अपना फीडबैक वहाँ पे ज़रूर छोड़ें। बाकी लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अपने स्वाद अनुसार करें। मैं मिलूँगा आपको अगली बार। टिल देन बाय।